चलो भाई। फूफा नमस्ते। चलो अरे साले साहब क्या बताए, बहुत हरामी लौंडा है तुम्हारा। अरे बेटा पिचकारी में रंग घोल लो, काहे सादा पानी नहीं ला रहे हो? अरे पापा ये पिचकारी का पानी नहीं है। तो फिर किसका पानी है? अरे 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 यार जीजा जी होली है, पूरा मत मानिए, बैठिए हम पानी लेकर आते हैं। रुको जरा, सबर करो। साले अगर तुम हमारा लौंडा होते ना, अच्छा तो भूल जाते कि तुम पैदा हुए हो। ये क्या हो रहा है? सुन बे, ले फूफा को गुजिया खिलाओ, हम पानी लेकर आते हैं। लो फूफा गुजिया खाओ। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। अरे साले सारी